الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم آواز ہو بلند درود و سلام کی محفل ہے یار و سیرت خیر الانام کی اللہ کا وظیفہ ہے اور قدسیوں کا بھی کیا شان ہے رسول علیہ السلام کی چاہتے ہیں کہ آپ کی جو عرس میں حاضری ہوئی ہے اور جو ذکر و اذکار آپ نے کیا ہے سنا ہے سب قبول ہو جائے تو بلند آواز سے درود شریف پڑھیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرات یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ خانقاہ سمرقندیہ کے زیر اہتمام جو عرس کا پروگرام ہوتا ہے جگہ الحمدللہ آج سے 10 سال پہلے بہت تنگ تھی تو بھی یہی منظر تھا آج جگہ کشادہ ہو گئی پھر بھی وہی منظر اور الحمدللہ اس خاندان کے بزرگوں کا جو فیضان ہے اطراف و اکناف کے علماء کرام پہ بھی ان کا فیضان جاری ہے اور الحمدللہ اس محبت کے ساتھ اس عرس کی تقریبات میں شرکت کرتے ہیں ممبر نور پہ اتنے بڑے بڑے ڈاکٹرز محقق خطبہ علماء تشریف فرما ہے نیپال ہو پٹنہ ہو یا اس علاقے کے علماء ہو دور دراز ہو آئی ڈونٹ ہیو ٹائم میں اس لیے میں نام نہیں بتا پا رہا ہوں اتنے بڑے بڑے علماء بیٹھے ہیں کہ ان بزرگوں کو ان علماء کو 10-10 منٹ کا ٹائم دیا جائے تو بھی رات چھوٹی پڑ جائے اور الحمدللہ یہ سب صاحبان عرس کے فیضان کی برکتیں ہیں حضرات میں ایک شعر سنا رہا ہوں ابھی آپ لوگ بالکل آرام کریں گے نیکیاں بہت زیادہ جمع ہو گئی ہیں قبر و حشر کا معقول انتظام ہو گیا ہے تو نیکیوں کی اب ضرورت کیا ہے جب نیکیوں کی جن کو ضرورت ہوگی تو جن کو نیکیوں کی ضرورت ہوگی وہ اللہ کا نام لیں گے دل و نظر کو ہے چاہت حضور عالی کی اس سے زیادہ زور سے مت بولیے ابھی ڈی ایم آ جائے گا ابھی کہ کیوں تم لوگ زور سے بول رہے ہو ڈر ہے کسی کا جب کسی کا ڈر نہیں ہے تو اللہ کا نام لینے میں پرابلم کیا ہے دل و نظر کو ہے چاہت حضور عالی کی زبان کرتی ہے مدحت حضور عالی کی ہے پھیلے جلوے سمرقند سے بخارا تک ہے پھیلے جلوے سمرقند سے بخارا تک کہاں کہاں نہیں شہرت حضور عالی کی کہاں کہاں نہیں وہ سائیوں کو چونکہ میں نے حضور کو دیکھا تھا جی دیکھا ہوں حضور کی دعائیں لیا ہوں وہ سائلوں کو جھڑکنا پسند کرتے نہیں وہ سائلوں کو جھڑکنا پسند کرتے نہیں ہے یہ پرانی روایت حضور عالی کی اور زمانہ دیکھ کے بابو حضور کو بولا بالکل آرام سے رہیے میں شعر کہوں گا میں ہی سبحان اللہ کہوں گا آپ لوگ بالکل آرام کریں زمانہ دیکھ کے بابو حضور کو بولا زمانہ دیکھ کے بابو حضور کو بولا ہے یہ بھی ایک کرامت حضور عالی کی سبحان اللہ بے شک حق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ
रिलैक्स हजरत, पूरे दरभंगा की हिस्ट्री है। जब से राजा महाराजा के दौर से ये दरभंगा दरभंगा बना, आज तक जो रिकॉर्ड खानकाह समरकंदिया के साहिब सज्जादा सरकार हुजूर आली ने जाते जाते बनाया, इससे पहले दरभंगा में ऐसा रिकॉर्ड कभी नहीं नजर आया। अब आप कहेंगे कैसा रिकॉर्ड है, तो मैं बता दे रहा हूं, दिलो नजर को है चाहत हुजूर आली की, जबान करती है मिधत हुजूर आली की, जनाजा देख के उनका जमाना बोल उठा, जनाजा देख के इनका जमाना बोल उठा, बड़ी बुलंद है अजमत हुजूर आली की, बड़ी बुलंद है। हमारे उस्ताद गिरामी अल्लामा बशीर कादरी साहब, अल्लामा मुफ्ती उस्मान साहब नेपाल साहब, डॉक्टर मुमताज साहब पटना से, अल्लामा कारी मौलाना सदीर अहमद साहब बनारसी वगैरह, हम इतने बैठे हैं कि बस मैं अपने औकात में रह के ही वक्त का ख्याल करूंगा और मैं आपसे रुख्सत हो जाऊंगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालों, क्या मैं तुम्हें वो तिजारत बता दूं, वो सौदागरी जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले। इसका मतलब है कि बहुत ज्यादा दर्दनाक का अजाब का भी इंतजाम है। जहन्नम में हार्ड आग का इंतजाम है, अगर खाने का इंतजाम है तो कांटेदार फल का इंतजाम है, अगर पीने का इंतजाम है तो हार्ड गर्म बिल्कुल हॉट वाटर का इंतजाम है जो जहन्नमियों को पिलाया जाएगा। इतना हॉट होगा कि जिधर से गुजरेगा अतड़ियों को बहाता चला जाएगा, लेकिन प्यास का गलबा इतना होगा कि उसकी फिक्र नहीं करेगा, वो पीने की कोशिश करेगा। भूख ऐसी होगी कि उसको ईंटा पत्थर जो मिले सब खा ले, लेकिन कांटेदार फल मिलेगा हलक में फंसेगा, उसे कहीं चैन नहीं मिलेगा। यहां तक कि जहन्नम में जिसको सबसे हल्का अजाब होगा उसे आग की जूती पहनाई जाएगी जी, और उसी जहन्नम में एक वादी है गई, एक वादी है वैल, ये बिलखसूस बेनमाजियों के लिए इंतजाम किया गया, यानी इतना हार्ड इंतजाम है नाफरमानों के लिए। अब फिर भी अल्लाह फरमाता है कि ये इंतजाम तो है, लेकिन मैं तुम्हें वो सौदागरी बता दे रहा हूँ, वो तिजारत बता दे रहा हूँ जो तुम्हें दर्दनाक अजाब से बचा ले, आतिशे जहन्नम से बचा ले, दर्दनाक अजाब से बचा ले। अब आगे अल्लाह फरमाता है, तुम्मिनून बिल्लाहि व रसूलिही, अगर दर्दनाक अजाब से बचना चाहते हो तो अल्लाह पे ईमान लाओ, रसूल पे ईमान लाओ, अल्लाह पे ईमान लाओ, उसके रसूल पे ईमान लाओ। हजरत, दुनिया में इतने लोग पैदा हो चुके हैं और होंगे कि जिसको आप गिन नहीं सकते हैं, लेकिन आदमी सब है, इंसान सब है, मोहतरम कौन बना, मुअज्जम कौन बना, मुकद्दस कौन बना, आला कौन बना, अरफा कौन बना। याद रखिएगा, मक्के में अबू जहल भी है, मक्के में उतबा भी है, मक्के में शैबा भी है, लेकिन इसी भीड़ में हजरत अबू बकर भी है, हजरत उमर भी है, हजरत उस्मान ज़ुल्नूरैन भी है, लेकिन मोहतरम वो बने जिन्हें अबू बकर कहा जाता है, मुअज्जम वो बने जिन्हें हजरत उमर कहा जाता है, मुअज्जम मोहतरम वो बन गए, मुकद्दस वो बन गए जिन्हें हजरत बिलाल कहा जाता है। अब आप कहेंगे ये कैसे बन गए गुलाम होके, तो यही एक जवाब होगा, उन्होंने अल्लाह पे ईमान लाए और रसूलुल्लाह पे ईमान लाए, रसूलुल्लाह से रिश्ता मोहब्बत जोड़ा, रसूल बावकार को सबसे आला माना, सबसे अरफा माना, रसूल पे ईमान ले आए, मोहतरम बन गए, मुअज्जम बन गए, उनका मकाम बुलंद हो गया, पूछे नहीं माना जहन्नम में गया, उतना नहीं माना जर्रा था जर्रा ही रह गया, नाकिस था नाकिस रह गया, अदना था आदना रह गया, और जिन्होंने नबी को माना अदना थे तो आना हो गए, अगर वो जर्रा थे तो आफ्ताब हो गए। उसी रसूल पाक पे ईमान लाने की बरकत है कि सहाबाए किराम से हमारा खानदानी रिश्ता नहीं है, ददियाली रिश्ता नहीं है, ननियाली रिश्ता नहीं है, लेकिन मोहब्बत अपने बाप से ज्यादा करते हैं, मोहब्बत अपने आप से ज्यादा करते हैं। क्यों? उन्होंने नबी से मोहब्बत कायम किया, जिन्होंने नबी से जितनी मोहब्बत किया है उतना ही मकाम बुलंद हुआ है, जितने नबी से मोहब्बत किया है उतने ही उनकी असमत बढ़ गई। अब जिन्होंने नबी को देख के ईमान लाए वो सहाबी बन गए, जिन्होंने सहाबी को देखा वो ताबई बन गए, जिन्होंने ताबई को देखा वो तबा ताबई बन गए।
की बरकत से हमारा मर्तबा बुलंद हो गया, हमारी भी असमत बढ़ गई। यही वजह है हमारे मुल्क का पीएम नीचे ही रह गया, बिहार का सीएम नीचे ही रह गया, बंगाल की सीएम नीचे रह गई। और जो नबी का कलमा पढ़ लिया है वो इतना बढ़ गया है, इतना बढ़ गया है, उसकी असमत इतनी बढ़ गई है कि अगर हकीकत तो रहने दो, सुनो हमारे मुल्क का पीएम या इस स्टेट का सीएम वो भी इंसान है, हम भी इंसान है, लेकिन हमने नबी का कलमा पढ़ा है। अब मर्तबा इतना बढ़ा है कि वो लोग मरेंगे जिन्होंने नबी को नहीं माना, तो मरेगा और जलेगा, और जिसने नबी को मान लिया है वो मरेगा, उसका मर्तबा बढ़ेगा। धीरे बोलिए सुभान अल्लाह। कलेजा फट जाएगा, कान का पर्दा फट जाएगा। अबे आप लोग को कुछ मालूम है, फरिश्तों की भी बारात आई हुई है। कितने गौस हैं, कितने अब्दाल, कितने औलिया आए हुए हैं, आपको क्या मालूम? पूरा मजमा हवा में हाथों को लहरा के बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। जिन लोगों का हाथ उठ गया है सबो को हुजूर अली का सदका अता फरमा दे। अब नबी के कलमा पढ़ने की वजह से हमारा मर्तबा इतना बढ़ा कि मरा मर्तबा बढ़ा, और जब तक जिंदा रहे। अब कलमा पढ़ने वालों में जिन्होंने नबी से जितनी मोहब्बत किया, तकवा तैयार किया, फतवा पे अमल किया, फना फिल्ला हो गए, फना फिर रसूल हो गए, फना फिर शेख हो गए। अब उनका मर्तबा ये है, जिधर जाते हैं जमाना उधर जाते हैं, जमाना उधर जाता है, जहां कदम रखते हैं वहां मंजिल बनती है, जिसे नजरे इल्तफात डाल देते हैं वो कतरा हो तो दरिया हो जाता है। इसकी जिंदा मिसाल बंगाल में चले जाइए, बिहार में चले जाइए, गुजरात में चले जाइए, मुंबई में चले जाइए, हुजूर आली सरकार के साथ है, जिस गरीब की झोपड़ी में अपना कदम रख दिया है आज महल में राज करता नजर आ रहा है, जिस जगह कदम रख दिया है उसे मंजिल बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जब कलमा पढ़ने वाले हम में और आप में से हुजूर आली की तरह नहीं हो सकते हैं, तो कोई ऐसा आदमी नबी की तरह कैसे हो सकता है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हम हाथों को लहरा के या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। जब पर्दा फरमा गए अब इनका हाल सुन लीजिए, जहां है वहां भी इम्तियाज बाकी है। अब मैं आपको बताऊंगा, आपका मेरा अब्बा इंतकाल कर जाए, कब्रिस्तान में दफना से हिजाब आना, आखिर मैं तुझे रख लूं ऐ जल रहे जाना। सुभान अल्लाह। ये तो मतला है, मतला सुनिए ना, मतला समझ रहे हैं? उसके बाद कोई शेर ही नहीं। हाँ, हिज्जे भी करते हैं, रहने दीजिए। मक्का में कहते हैं बेदम तेरी किस्मत में सजदे हैं इसी दर के। अरे बाप, अब तो सारे पगलोलों को मौका मिल गया। तुम लोग सजदा नहीं करते हो तो बेदम शाह ने कैसे कह दिया, एक सदा नहीं सजदे इसी दर के। अब इसको हंगामा खड़ा कर दिया। अब आपको तो ये सवाल पहुंचा, अब क्या होगा जवाब? बात तो सही है, अब इसका जवाब आपको न बिहार से मिलेगा, न बंगाल से मिलेगा, न मुगल सराय से मिलेगा, न लखनऊ से मिलेगा, इसका जवाब बरेली से मिलेगा, और बरेली में भी मोहल्ला सौदागरान से मिलेगा। मोहल्ला सौदागरान में बात कहे इमाम अहमद रजा में जाइए और कहिए हुजूर सारे सवालों का जवाब आपने दिया है, ईमान की हिफाजत आपने किया है, जो बेगम शाह फारसी में लिखा है बेगम तेरी किस्मत में सजदे हैं इसी दर के, हुजूर हंगामे खड़ा हो गया है, इसका जवाब क्या होगा? अब आला हजरत फरमाते हैं सवाल छोटा है, मैं इसका क्या जवाब दूंगा? ऐसे जवाब के लिए मेरा बेटा मुस्तफा रजा काफी है, मेरा बेटा मुफ्ती आजम हिंद काफी है। अब उनके पास गए, हुजूर इसका जवाब क्या होगा? फरमाते हैं कि कह दो सारे लोगों को कि संकेत करे जाना पर करता हूं जब ईसाई, अरे सजदा ना समझ नजदीक सर देता हूं नजर। इजाजत है सुना दूं, अल्लाह हिफाजत से रखा और जान बाकी रही। नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर पढ़ा लिखा आदमी बोल रहा इंग्लिश है, समझ गए? नेक्स्ट ईयर आइंदा साल हुजूर का कर्म रहा इंशाल्लाह, लेकिन हल्के में जाऊंगा क्या?
ابھی تک تو جو شعر میرے پاس کوئی سنایا ہی نہیں ہے. یہ ہے چل صاحب زور علی کا. آپ کو آدمی اللہ کا نام نہیں لیا تو حشر میں ملاقات ہوگی, پھنسا رہے گا, اور ہم کو نجات کا پروانہ انشاءاللہ مل جائے گا. تب اسے پوچھیں گے ہاؤ آر یو, تب سمجھ میں آئے گا. اس لیے سبحان اللہ کہیے یہ ہے چل صاحب زور علی کا. اسلام ڈاکٹر حسن صاحب قبلہ, ڈاکٹر حسن رضا صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مشائخ فیضانی, مشائخ خانقاہ سمرقندیہ, فیضانی بابو حضور, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت.